हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों देखिए, आ गए हैं हम लोग गोंटी बनाने। ये देखिए सारा मटेरियल पड़ा हुआ है। तो चलिए हम आपको दिखाते हैं गोंटी बनाने का प्रोसेस। देखिए मटेरियल काटिंग करके हम लोग इतना गोंटी बना करके स्ट्रक्चर खड़ा कर दिए हैं। उसके बाद दोस्तों अभी इसको बाहर भी हमको लेकर जाना है, रोड पे जहाँ रखना है, क्योंकि यहीं बना देंगे तो ज्यादा वजन हो जाएगी, बाहर ले नहीं जा पाएंगे। तो दोस्तों दिखाएंगे आपको, बाहर देखते हैं। तो देखिए फाइनली हम लोग गोंटी बाहर उठा करके ला के रख दिए हैं। देखिए हाईवे के किनारे, और देखिए ईटा का पावा जोड़ के इसका स्ट्रक्चर बना हुआ है। तो दोस्तों इतना ही काम आज हुआ था, हम आपको दिखा दिए हैं। अगर हमारा पूरा काम देखना है तो हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन चालू कर दीजिए। मिलते हैं अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।